सब्सक्राइब कीजिए आवर टेक्नोलॉजी चैनल को और बेल आइकन को दबाइए लेटेस्ट टेक्नोलॉजी वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। तो नमस्कार दोस्तों, आज की इस वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं, हमने कुछ दिन पहले कंप्यूटर बनाया था, उसका ही आज हम बात करेंगे। और दोस्तों आज हम जो बात करने जा रहे हैं, हमारे जो कंप्यूटर है तो उसमें दोस्तों एक दिक्कत हो गया था। जो हम अपग्रेड करने जा रहे थे हमारे कंप्यूटर को और हम यूज़ कर रहे थे i3 का 3rd जेन और उसके साथ इंटेल का 61 मदरबोर्ड था। लेकिन जब मैंने उसके अंदर 1650 वाले जो ग्राफिक्स कार्ड है मैंने जिसका अनबॉक्सिंग किया था, उसको जब मैं लगाने गया तो उसमें थोड़ा सा दिक्कत आ गया। मैं वो जो वीडियो है पहले भी बना चुका हूँ, क्या दिक्कत आया था, तो उसका भी लिंक मैं आई बटन में दे रहा हूँ, आप वहाँ पे जाकर वो वीडियो देख सकते हैं। और उसके बाद हमने क्या किया, मतलब दिमाग एकदम ख़राब हो गया था, इसलिए वो पीसी को निकाले फेंका और नया पीसी एकदम फटक से बना लिया। उसका वीडियो भी नहीं कर पाया, तो आज उसका वीडियो बना रहा हूँ। क्या क्या पार्ट्स यूज़ किया, बिल्ड तो नहीं दिखा पाएंगे क्योंकि वो तो बिल्ड पहले कंप्लीट हो चुका है। तो क्या क्या पार्ट्स हमने यूज़ किया है वो मैं आपको बता देता हूँ। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आज के जो स्पॉन्सर है उसकी बात कर लेते हैं। दोस्तों आज का जो स्पॉन्सर है वो है TrexPlus.com। और दोस्तों इस वेबसाइट के अंदर आपको कंप्यूटर कंप्यूटर एक्सेसरीज, लैपटॉप के एक्सेसरीज, आपको यहाँ पे कीबोर्ड, माउस, स्पीकर, SMPS, कैबिनेट, UPS और UPS की बैटरी भी आपको इस वेबसाइट के अंदर मिल जाएगा। और एंटीवायरस का तो बहुत ही अच्छे प्राइस चलता है, तो आज ही जाकर विजिट कीजिए TrexPlus.com। तो चलिए दोस्तों बिना टाइम को वेस्ट करते हुए आज की ये जो वीडियो है शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हमने क्या किया कि जो मदरबोर्ड है वो हमने चूज़ किया है गीगाबाइट का 310 मदरबोर्ड। और उसके साथ हम सोच रहे थे कि 10 जनरेशन का i3 लगाएंगे, लेकिन मैंने जो देखा मेरा जो काम है वो 9th जेन में एकदम आसानी से निकल जाएगा, तो मैंने 10 जेन नहीं लिया और i3 का जो 9th जेन है उसमें ही काम चला लिया। तो हम शुरू करते हैं कैबिनेट से, ठीक है। जो कैबिनेट मैंने यूज़ किया है वो है चिप्रोनिक्स की तरफ से आने वाला एक बहुत ही सस्ता कैबिनेट, वो है 310, ठीक है। जो सामने की तरफ आपको एक RGB फ्लो होने मिल जाता है और उसके साइड में आपको एक ग्लास पैनल तो नहीं, एक टेम्पर्ड पैनल मिल जाता है। और फिर उसके साथ हमें जो SMPS का होल है वो आपको ऊपर की तरफ मिलता है, नीचे की तरफ नहीं। तो ये जो कैबिनेट है ये मैंने चूज़ किया है। और दोस्तों इसके साथ मैंने यूज़ किया है जो SMPS है वो कॉर्सर के SMPS चूज़ किया है, जो कॉर्सर के CV450 आते हैं उस SMPS को चूज़ कर लिया है मैंने। और उसके साथ मैंने जो ग्राफिक्स कार्ड लगाया है वो है गीगाबाइट का 1650 ग्राफिक्स कार्ड। और दोस्तों जो मदरबोर्ड यूज़ किया है वो है गीगाबाइट का 310 मदरबोर्ड, M.2 सपोर्ट करने वाला। और जो प्रोसेसर मैंने यूज़ किया है वो है इंटेल का 9th जेन प्रोसेसर। वो भी आपको CPU है, APU नहीं है, उसके अंदर आपको कोई भी इंटरनल जो ग्राफिक्स आते हैं वो नहीं मिलता है, आपको अलग से ग्राफिक्स लगाना पड़ता है। इसलिए मैंने ये जो प्रोसेसर है इसको चूज़ किया है। और दोस्तों इसका जो परफॉर्मेंस मुझे निकल के आया है ना, मतलब मैं बेंचमार्क में मतलब बिलीव नहीं करता, मैं बिलीव करता हूँ मैं जो काम करता हूँ वो कैसे चलता है। दोस्तों मैंने जो अपना जो कंप्यूटर है उसमें मतलब जो वीडियो था पहले एक वीडियो रेंडर होने में 1 घंटे तक लग जाता था, और अभी मतलब क्या बताऊँ 2 से 3 मिनट के अंदर एक वीडियो डिलीवर कर देता है मेरे को। और बहुत ही अच्छा पीसी है। लेकिन दोस्तों जो गेमिंग है, अगर मैं बहुत ही हाई डेफिनेशन में एक अच्छा सा गेम प्ले कर रहा हूँ तब तो थोड़ा सा हीटिंग का इशू आ जाता है ग्राफिक्स कार्ड के अंदर। लेकिन प्रोसेसर के अंदर मैंने जो स्टॉक कूलर है वो पहले ही नहीं लगाया है, क्योंकि मुझे मालूम है स्टॉक कूलर एकदम घटिया होता है। इंटेल का जो स्टॉक कूलर आता है वो बाबा आदम के ज़माने से अभी भी वही स्टॉक कूलर वो दे रहे हैं, इसलिए मैं उसको स्किप करके जो कूलर मास्टर के H410R है उसको यूज़ कर दिया है। और ये जो कूलर है मुझे तो बड़ा ही पसंद है, क्योंकि ये जो प्रोसेसर का हीट है वो 100 डिग्री तक कभी पहुंचने ही नहीं देगा, 50 से लेकर 55 तक ही वो किल कर देता है, मतलब उतना ही उसका मैक्सिमम वो उठता है। तो और ग्राफिक्स कार्ड का जो हाईएस्ट अभी तक उठा है वो शायद कितना 80 डिग्री तक उठ चुका था, जब मैं 1 घंटे तक लगातार एक हाई डेफिनेशन में फुल HD गेम वो भी स्ट्रीम कर रहा था। लेकिन मैं उतना तो हाई डेफिनेशन में गेम प्ले ज़्यादा नहीं करता, मैं तो ज़्यादा वीडियो में फोकस करता हूँ, जैसे कि आप सभी को मालूम है। तो वैसे ही मेरा जो काम है वो बहुत ही अच्छा जा रहा है। और दोस्तों अगर आपको भी ऐसा पीसी बनाना है तो आप भी बना सकते हैं। और दोस्तों अगर आप मेमोरी की बात करते हैं तो मेमोरी में मैंने यूज़ किया है 120 GB वाला किंगस्टन का SSD। मुझे वो मेरे पहले पीसी में था, वो उसको वहाँ से लेकर हमने न्यू पीसी में लगा दिया है।
है और उसके साथ हमने 1 TB का एक हार्ड डिस्क लगाया है। वो WD की जो ब्लू हार्ड डिस्क है उसको हमने लगाया है और उसका जो अनबॉक्सिंग है वो भी हमने कर दिया है। दोस्तों हमारे जो कंप्यूटर में जितने भी पार्ट्स हैं उन सभी का अनबॉक्सिंग वीडियो आपके हमारे जो यूट्यूब चैनल है वहाँ पे मिल जाएगा। और दोस्तों ये जो हमारा PC है इसको बना के तो मैंने मतलब बहुत ही मज़ा आ गया है और अभी जो गेम है जो वीडियो एडिटिंग का काम है वो बहुत ही आसानी से मैं कर पा रहा हूँ। और हाँ दोस्तों रैम की बात तो करना मैं भूल ही गया था और जो रैम हमने लगाया है वो है कॉर्सर का 16 GB 8 करके 2 स्टिक हमने लगाया है। दोस्तों मैं सोच रहा था कि क्रूशियल का ही लगा लूँ, तो बाद में सोचा कि क्रूशियल का लगा के मैं क्या करूँगा, लेकिन फिर मुझे समझ आया एक बार जब मैं PC बना रहा था तब मेरे को ख्याल आया कि जब मैं PC बना ही रहा हूँ एकदम लेटेस्ट जो हार्डवेयर है उनको यूज़ किया जाए। तो मैंने यूज़ किया है कॉर्सर का 3200 मेगाहर्ट्ज़ वाले रैम को 8 GB करके 2 स्टिक का ही वो सपोर्ट करता था वो मदरबोर्ड, तो दोनों ही लगा डाला। लेकिन मुझे दोनों का रैम को कोई भी ज़रूरत नहीं था, मैं हार्डली वो 8 GB भी कभी फुल नहीं कर पाया हूँ। 16 GB की कोई ज़रूरत नहीं था, इसलिए मैं सोच रहा था कि 8 GB ही लगा दूँ। लेकिन बाद में जब मुझे रियलाइज़ हुआ कि नहीं 8 GB लगाना ठीक नहीं होगा, वो फॉर्मेट करने से पहले मतलब बिल्ड करने से पहले मैंने सोचा कि एक लगा रहो बस, और तो 3000 समथिंग जो प्राइस है 3000 के ऊपर ही आता है ये जो 3200 मेगाहर्ट्ज़ के जो रैम है। तो मैं सोच रहा था कि एक ही लगा रहा हूँ तो और 3-4 हज़ार खर्च हो जाएगा तो अच्छा ही होगा, बाद में खोलना नहीं पड़ेगा, ऐसे ही अच्छे से काम निकल जाएगा। तो मैंने बिना सोचे समझे एक और रैम स्टिक लगा दिया और अभी तो मतलब मेरा जो PC है वो एकदम ज़बरदस्त चल रहा है और जो लाइव स्ट्रीम है वो भी कर रहा हूँ। जो मैं प्ले करता हूँ गेम वो हाई डेफिनेशन में ही प्ले कर देता हूँ, दिक्कत नहीं आता। 1 घंटे का ही मैं हाईएस्ट जो स्ट्रीम है वो करता हूँ, ज़्यादा नहीं करता हूँ, तो मेरा काम बहुत ही आसानी से मतलब चल रहा है। और दोस्तों जो कॉर्सर का CV450 है वो एकदम मतलब बहुत ही अच्छा पावर सप्लाई है, कोई पावर सप्लाई में कोई भी दिक्कत नहीं होता है। अगर जो इलेक्ट्रिसिटी का जो फ्लो है वो अचानक गिर के फिर से आ जाता है तो भी जो कंप्यूटर वो स्टिल रहता है और परफॉर्मेंस एकदम प्रॉपर परफॉर्मेंस देता है। लेकिन मैंने एक चीज़ जो मुझे अच्छा नहीं लगा कि मैं अपने अगले PC में जो वाईफाई डोंगल यूज़ करता था वो D-Link का था, लेकिन वो उस PC में एकदम ज़बरदस्त काम करता था। लेकिन इस PC के अंदर दिक्कत क्या हो रहा है, उसको मैं लगाता हूँ तो चलता है, तो अगर वो उसको लगा के रखूँ मैं शट डाउन कर देता हूँ और तो फिर ऑन कर तो फिर काम करता है, लेकिन बीच बीच में होता है कि वो काम करना बंद कर देता है और कहता है कि वाईफाई नॉट कनेक्टेड, वाईफाई की जो मैंने डोंगल लगाई वो वहाँ पे शो ही नहीं करता है। तो इसलिए फिर से डोंगल को निकाल के वापस लगाना पड़ता है। पता नहीं ये दिक्कत क्यों आ रहा है, मैंने तो ड्राइवर ठीक से ही इंस्टॉल किया था। तो मेरे ख्याल से अभी वो डोंगल से हटकर मैं जो लैन पोर्ट है वो उसको लगाना मैं पसंद करूँगा अभी, और लैन पोर्ट को लेके आके मैं अपने कंप्यूटर से कनेक्ट कर दूँगा ताकि ये जो झमेला है ये फिर से ना रहे। लेकिन दोस्तों हमारे यहाँ पे तो ज़्यादा बिजली कड़कता है, इसलिए मुझे डर लगता है कंप्यूटर में लैन केबल कनेक्ट करके रखना, क्योंकि पता नहीं कब बिजली आ जाए और हमारे PC को नुकसान करके चला जाए, तो मैं ये नहीं चाहता। तो अभी भी मैं वो वाईफाई डोंगल यूज़ कर रहा हूँ। और दोस्तों हमारे जो नीचे डिस्क्रिप्शन दिया हुआ है वहाँ पे आपको सभी को जो चीज़ें का लिंक है वो मिल जाएगा, कैबिनेट से शुरू करके आपको रैम तक के हमने जो कुछ कहा वो सभी का लिंक मैं आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। और दोस्तों अगर आपको आज का ये वीडियो अच्छा लगता है तो ज़रूर से लाइक कीजिएगा। और दोस्तों अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है तो आप नीचे कमेंट करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। अगर आपका कोई दोस्त ऐसे ही कंप्यूटर जो प्रॉब्लम चल रहा है उनका, वो अपना कंप्यूटर अपग्रेड करना चाहते हैं, तो ज़रूर से हमारे ये जो वीडियो है उनको साथ शेयर करके उनको हेल्प कीजिए और उनको ये ज़रूर से बताइए कि TrexPlus.com है वो क्या एक वेबसाइट है, उसके अंदर वो जाके कंप्यूटर के सारे पार्ट्स परचेस कर सकते हैं। और अभी तो उसके अंदर एक ऑफर चल रहा है, अगर आप अभी जाके उस वेबसाइट के अंदर साइन अप करते हैं तो आपको मिल जाएगा 50 रुपीज़ कैशबैक। उस 50 रुपीज़ को आप पहली परचेस के अंदर इस्तेमाल कर सकते हैं। और दोस्तों बहुत ही अच्छे ऑफर चलते रहते हैं, तो ज़रूर से विजिट कीजिएगा TrexPlus.com और अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर करना। और दोस्तों ये जो चैनल है आवर टेक्नोलॉजी, इसको सब्सक्राइब करके ज़रूर से बेल आइकन दबा दीजिए। दोस्तों ऐसी अमेजिंग वीडियो हर रोज़ देखने का थोड़ी ना मिलता है, तो ज़रूर से सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिएगा ऐसी वीडियो और हर रोज़ देखने के लिए। और दोस्तों आज की ये वीडियो अगर पूरा आप देखते तो मेरे तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मेरा नाम है शोहब और अभी तक आप देख रहे थे आवर टेक्नोलॉजी का वीडियो। ये वीडियो यहीं पे ही ख़त्म होता है, मैं आपसे मिलता हूँ अगले वीडियो में।